जोन। तो आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ आलू गोभी की सब्ज़ी, और ये बहुत ही अच्छे से बनाई है मैंने। और क्योंकि मेरे पास इतनी रिक्वेस्ट थी सब्ज़ी की, तो इसे मैंने बनाया है और मुझे पूरी उम्मीद है कि आप लोगों को ये सब्ज़ी ज़रूर पसंद आएगी। तो चलिए हम लोग देख लेते हैं कि हमें इसे बनाने के लिए कौन कौन से इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत है। तो सबसे पहले मैं ले रही हूँ 2 फूल गोभी, जिसको मैं ले रही हूँ 4 आलू, जिसे मैंने मीडियम साइज़ का काटा है। फिर मैं ले रही हूँ 2 चॉप्ड अनियंस, 2 हरी मिर्ची कटी हुई, 5 से 6 गार्लिक के पीसेस जिसे मैंने काट लिया है, और मैंने एक मीडियम साइज़ का टुकड़ा लिया है जिंजर का, और उसे मैंने कस लिया है, कद्दूकस कर लिया है। उसके बाद मैंने लिया है 1.5 स्मॉल चम्मच ली है मैंने लाल मिर्ची पाउडर की, 1 टीस्पून मैंने लिया है जीरा, 2 स्पून मैं ले रही हूँ कोरिएंडर पाउडर यानी धनिया पाउडर। फिर मैं ले रही हूँ 1 चम्मच गरम मसाला, नमक चाहिए हमें स्वाद अनुसार, और उसके बाद मैं ले रही हूँ 1 टीस्पून टर्मरिक। सबसे पहले मैं ऑयल को गरम कर लूँगी, और उसके बाद मैं इसमें डालूँगी जीरा। क्वांटिटी जो है मैंने आपको पहले ही बता दी है, उसी हिसाब से आप बना सकते हैं इसे। उसके बाद एक साइड में मैं डाल रही हूँ अदरक और लहसुन, और फिर हम इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। कम से कम आपको इसे 2 से 3 मिनट करना है, और फिर मैं ग्रीन चिली डाल दूंगी और एक साथ हम इसे फ्राई कर लेंगे। आपको इसे जलाना नहीं है, इसे नॉर्मल ब्राउन होने तक आपको फ्राई करना है। उसके बाद मैं इसमें कटी हुई प्याज डालूंगी, फिर हम प्याज को कम से कम 3 से 4 मिनट के लिए तेज़ गैस पे चलाते जाएंगे। आपको इसे एकदम डार्क कलर का यानी ब्राउन कलर का नहीं करना है, आपको इसको हल्का सा भूनना है, क्योंकि जो प्याज है हमारी वो आलू गोभी की सब्ज़ी के साथ और भुन जाएगी। अब मैं इसमें डाल लूँगी आलू कटे हुए। आलू को ही मैं कम से कम तेज़ गैस पे 2 से 3 मिनट के लिए इस तरह से चलाऊँगी, इससे जो आलू का टेक्स्चर है वो अच्छा हो जाएगा। उसके बाद मैं इसमें डाल दूँगी कटी हुई गोभी, और इसे अच्छे से चला लूँगी। अब हम लोग चलते हैं मसालों की तरफ। तो सबसे पहले मैंने हल्दी डाल ली है, उसके बाद मैंने डाला है धनिया पाउडर, फिर मैं डालूँगी इसमें रेड चिली पाउडर और नमक, जो कि है स्वाद अनुसार। अब हम इसे चला लेंगे। आप अगर एक अच्छी सब्ज़ी बनाना चाहते हैं तो आप हमेशा क्या करिए, जब सब्ज़ी में मसाले डाल देते हैं तो उसे 5 मिनट के लिए तेज़ गैस से भूनते रहिए। इससे क्या होता है, जो टेक्सचर रहता है सब्ज़ी का और जो मसाले रहते हैं वो बहुत अच्छे से भुन जाते हैं, और आपकी जो सब्ज़ी रहती है उसका टेस्ट ऑटोमेटिकली बहुत अच्छा हो जाता है। तो मैं इसे कम से कम 5 मिनट के लिए फ्राई करूँगी फुल गैस पे। एकदम से सब्ज़ी को ढकिए मत। उसके बाद 5 मिनट फ्राई करने के बाद मैं सब्ज़ी को ढक दूँगी, और फिर हमें इसे बीच बीच में चलाते रहना है ताकि जो हमारी सब्ज़ी है वो जले नहीं। 3 से 4 मिनट बाद मैं इसे दोबारा से देखूँगी और एक बार फिर से मैं इसे चला दूँगी ताकि जो सब्ज़ी है वो नीचे ना लगे। फिर से दोबारा ढक दूँगी। आपको ये तब तक बनाना है जब तक इसके जो आलू और गोभी है वो गल ना जाए। और मेरी सब्ज़ी बनके तैयार है। एंडिंग में मैं इसमें डालूँगी गरम मसाला। गरम मसाला सब्ज़ी का टेस्ट एकदम से बहुत ज़्यादा बढ़ा देगा, और गरम मसाले को मैं इसमें मिला लूँगी। तो गरम मसाला एंडिंग में डालना है। फिर मैं डालूँगी कोरिएंडर लीव्स यानी धनिया पत्ती, और सब कुछ मैं दोबारा से मिक्स कर लूँगी। तो आप देख सकते हैं हमारी जो आलू गोभी की सब्ज़ी है वो बनके हो गई है तैयार, और आपने देखा कि कितने आराम से बन गई है। इसे आप पूरी के साथ, पराठे के साथ खा सकते हैं। सो गाइस, मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी, और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक तो ज़रूर करिए, और मुझे सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। मैं आपसे मिलती हूँ कल विद अ न्यू वीडियो। तब तक के लिए बाय।